हेलो ना खा ले ली ना हो चल ली घरे त हेलो सुनो हाँ ना सुन तू पूरा पूरा रहा था हम हमें रोटी खा सब आप दूध को रोटी खाई है तब भात खाई हाँ ताई के सारा दूध को रोटी अब 3-5 तो रोटी हो जाओ चल बोले अब हाँ अबे आटा सर भाई के 30-35 को रोटी ला तना सब वाला काय को 10 को रही तो दूध को खते तो हो जाते हाँ लोग बुझाला खा लेकिन पियर देख हाँ वो पियर देखे जाता है पियर पर लग पाएगा हाँ वो कहला खाते सब बाई हम कल मान अच्छा है नानी के घर छोड़ा कोई हम नहीं तो देखत रही है मन तो पत्थर के भी तो लगे थे तनी लगे थे मोटा बड़ा तो पूछो तो खोसलो तो सुपड़ा नाम ले लगा हाँ वो लोग से नाम ले लगा तो हम ले लिए कौन कर लो हम कॉल ले ले वाला एलन हम तो वही ना जाते हां वो कहले पानी बाज देता है वो सापा सूखा देता है कि नहीं अब सोकर देता है जथी मांगेगा जथी देता है कौन ले ले तो पैसा तो पैसा देखा सामान में हर पे जीत अर्जित करनी पड़ेगी वो भी पहले दिल्ली के पास ही बहुत अच्छे थे किस तरीके से शुरुआत की है चौके छक्के चौके छक्के धमाका 39 गेंदों पर 86 रन की राजनिवास किया ही है हम भी लोग समझाइए कि पढ़े वाला लड़का ना पैसा बा मैं पेपर से जाइत ना जो स्टिंग ले भाई थम्स अप को ना दिया पीस था कॉला का थम्स अप के लावा किन लेना होता ना दिया पीस हां आज टेस्ट करे हमने जो लाजे होता तो ले ले थम्स अप पे जात को लोग वही को चलो लकड़ी के लगता है गेम हो जाता है भूसा लेकिन ना पड़ी
क्या ना तुम्हें डालो पानी लगा होगा भाई आप कैसे देखते तो भूल जानो नहीं ओरिजिनल माल लगाया मटेरियल ओरिजिनल है ये जो कौन माल समझ में नहीं आ रहा है बहुत लगा बरका दम है भाई चलिए यहाँ पे हेमंत जी भी खा रहे हैं यहाँ पे ड्राइवर जी है यहाँ पे पोल जी है यहाँ पे हम हैं पानी पीते हैं थोड़ा पहले डिस्कस करते हुए अपने प्लेयरों से चर्चा करते हुए कि किस तरीके से आगे कहा इतना पानी पिया हाँ कहो ना पर मोबाइल कहीं मछरा है आई करे जी चाची को दे दी चाची करे जी हो जाएंगे तो एक और चाची वो करे जी मिलन ले लू रही इसीलिए तो डर नहीं है बाकी है और एक तीन बहन धर दी फेलू छाका चाकू ना चाची हमरा सिखावेला रहेंगे आज क्योंकि अच्छा लगा चलो एक एक आदत सी डाल हाथ खिलाओ लोग खा के देखिए कैसा लगा हल्का नमक लगे हल्का नमक सब ले ले आई वो रोटी हटा होती है बोरा करना खा के देखिए कैसा लग रहा है अच्छा लग रहा है